दोगलों जैसी नहीं मेरी, जो ये इल्जाम संभल कर दे रहे हैं। अजी औकात दोगलों जैसी नहीं मेरी, जो ये इल्जाम संभल कर दे रहे हैं। बहुत भारी पड़ूं। बुलंदी का एक वजीफा है जो बुजुर्गों से हमने सीखा है। खुद को छोटा समझते रहिएगा, ये बड़ा बनने का तरीका है। रहता है बेचैन जो बस तेरी खातिर, उसके दिल को राहत तू पहुंचाया कर। आएगी तकदीर बुलंदी पर तेरी, रोज तू अपने बाप के पैर दबाया कर।
कहते हैं जिंदगी को जीना आसान नहीं होता, जिंदगी को जीना आसान बनाना पड़ता है। कैसे? कुछ सब्र करके, कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ नजरअंदाज करके। पैसा हो तो मोहब्बत भी सच्ची हो जाती है, वक्त खराब आ जाए तो अच्छे से अच्छी मोहब्बत बिखर जाती है। और ये दौलत का दौर है, थोड़ा संभल कर रहना। पैसा ना हो तो इंसान तो छोड़ो, किस्मत भी मुखर जाती है।